परेशान मोहा ने मोहसिन को निगाह भरकर देखा और उसका हाथ अपने रुखसार पर रख दिया। मोहसिन आहिस्ता आहिस्ता उसकी लटों को सुलझाने लगा। इतने में हवा का एक हल्का सा झोंका आया और दोनों के बदन सेहन से लबालब हो गए। मोहब्बत खुद इस बात की गवाही बनी कि दो बदन एक ही लय में गुनगुनाना चाहते हैं, दो रूहें एक ही धुन पर थिरकना चाहती हैं। खुशी के रंग पपनियों के पोरों पर बिखर गए और किसी अनजान नगर का तसव्वुर करने लगे, जहाँ जिंदगी के दामन में कोई भी मरासी मायूस नहीं होता, जहाँ नींद की शाखों पर ख्वाब के फूल लगते ही चांदनी ओस बनकर रक्स करने लगती है, जहाँ उजालों का लम्स पाते ही तीरगी से भरी हुई तमाम तमन्नाओं की कोख खुद पर रास करती है। Improving further and further. I remember the first year when I came here as one of the chief guest. It was a very small start, but like I always maintain, all literary festivals, they are actually food for the soul. And even for an old soldier like me, I'd love to attend dues like this, because it gives you a lot of material to think on, to chew on, and to mull over. And seeing young talents today, I saw some very, very young people talking about how to chase their dreams. It was like a whiff of fresh air, you know, it's like a breath of fresh air. And it really amused me and also sort of made me understand the thinking of the young people of today. It's very interesting. Matter of fact, each and every panel discussion that has happened over a period of time when I was sitting through it, very, very interesting and thought-provoking. And that's what it's aimed at, this whole festival. Also, sir, the current situation in India is going on, 370th revoke. So, any thoughts on that? Yes, the abrogation of 370 and 35A. See, I will not go into the political aspect of it, but all I can say, it's a very, very bold step. And I must say that as an old soldier, I feel proud that our political leadership has a good spine and the good, I mean, and the type of good stout leadership they have shown and stuck by the decision of abrogating 370 and 35A, which people never thought would ever be able to, they would be ever able to take a decision, you know, to abrogate this. It's a very big decision. And I think it's a very momentous one, because it will change the complete perspective, the narratives of Jammu and Kashmir. And on the long run, I would say it is a positive step, because it's going to, at the end of the day, bring in a lot of positive, a lot of good things for the people of Jammu and Kashmir. The infrastructure, the education, the environment, the type of proper distribution system and the funding that is going there. It's somewhere I had seen where, you know, per capita expenditure on Kashmir, how it far sort of goes beyond what the other states are getting. Yet the people of Kashmir don't seem to be actually getting benefited by that. But now with this
abrogation where there would be proper governance, I suppose things will improve a lot. I think it's the right step. What benefit they will get? Because some of the Kashmiris are protesting against this decision. So, anything like that? There are vested interests, they will always do that. And we also know that whenever big change takes place, people generally oppose change. Because as human beings, we are always opposed to change. Even if the change is for our betterment, we always oppose it because we don't like to move from status quo. But I think this change is going to do a lot of good to them. Because at the end of the day, what does a human being require? A safe environment, a healthy environment, a place where I can feel safe to raise a family, to have good education, to be able to enjoy my evenings, to be able to enjoy my good life. That's what we want. And I think with all this happening, which is going to happen in the next 5 to 10 years, they will be benefited tremendously. Thank you so much. Thank you. We'll have the visual first. Visual same as just enter again. Again, made it to attend the panel. What are your thoughts about his entire session that he did for the youth? So there is not never anything enough which we cannot have from Colonel Lalit Rai. So there is always so much to talk from his side. Even today's panel, I think, was a shorter time slot. And he always has so much to share and so much to talk that we always feel that he should come and talk on various subjects, which he does. Thank you, Shweta. It's always a pleasure being at the Lito Fest. Thank you so much. सब लोगों को मौका मिल रहा है, क्या कहना चाहेंगे सर इस फेस्टिवल के बारे में? पढ़ने वालों की तादाद बहुत कम हो रही है और लिखने वालों की तादाद और ज़्यादा कम हो रही है, तो अच्छे पढ़ने और अच्छे लिखने वालों के लिए ज़रूरी है कि लिटो फेस्ट जैसे फेस्टिवल और ज़्यादा हो। और पढ़ने लिखने वाले अगर रहेंगे तो डेमोक्रेसी ज़िंदा रहेगी, लोकतंत्र ज़िंदा रहेगा। और अगर आपको और हमको बोलने की ऐसी आज़ादी चाहिए और कंटिन्यूसली चाहिए, तो ज़रूरी है कि बहुत सारे पढ़ने लिखने वाले लोग हमारे आसपास हों। तो ऐसा फेस्टिवल और मैडम साथ में हैं तो ज़रूर होंगे और बहुत सारे होंगे और आई एम श्योर आपका साथ भी हमेशा रहेगा, तो ज़रूर होंगे। सो वेरी काइंड ऑफ हिम कि इन्होंने बहुत शॉर्ट नोटिस में एक बहुत भारी पैनल आज क्यूरेट किया है। वैसे ये सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी वाला पैनल था, क्योंकि महाराष्ट्र के एडमिन की बात हो रही थी, जहाँ कृष्ण प्रकाश जी हैं, जहाँ सुमित मलिक जी हैं, जहाँ आपको इतना एक्सपीरियंस है सभी फील्ड्स में और मीडिया में इतने सालों का। तो ऐसी बातें इस प्लेटफॉर्म पे की जाए जो कि पॉलिटिकल एंगल में ना जाए, बट फिर भी महाराष्ट्र के एक उस पार्ट को उजागर करके लाए, जहाँ पे ये दिग्गज लोग कैसे अपना अपना काम करते हैं अपने अपने डिपार्टमेंट्स में और इस स्टेट को बनाए रखते हैं। सर, आपसे जानना चाहूँगा, थोड़ा सा हमारी ऑडियंस को बताएं कि क्या डिस्कशन हुआ और किस किस चीज़ पे आप लोगों ने बात की। महाराष्ट्र रूल मैडम ने हमें टॉपिक दिया था, तो इसमें जो मूल बात थी वो ये थी कि महाराष्ट्र, हम सब महाराष्ट्रियन, जाति धर्म पंथ से नहीं बने हैं महाराष्ट्रियन, हम सब जो इस सीमाओं में रहते हैं इस राज्य की, उनको जो लोग गवर्न करते हैं, गुड गवर्नेंस जो देते हैं, वो देते कैसे हैं, तो ये राज्य दूसरों से अलग क्यों हैं, उसको अगर समझना है तो आपको IAS IPS का जो DNA है वो समझना पड़ता है। तो महाराष्ट्र के जो DNA है वो थोड़ा सा अलग है, हम सब का DNA अलग है महाराष्ट्रियंस का, और
और वो इसलिए अलग है क्योंकि हम अच्छे लोगों द्वारा गवर्न होते हैं, हम अच्छी चीज़ों को पसंद करते हैं और हम रूल ऑफ लॉ में यकीन करते हैं, तो ये हमने सब डिस्कस किया आज. Thank you so much. I'm definitely going to get more and more involved in it. I myself am a writer, apart from being a lover of literature. And so I really like to do something like this. And a city like Bombay requires more and more literature festivals like these to bring people together, to keep the culture and the of the city alive. Because a city, the personality of a city depends on the culture, not only on the business, not only on the commerce or something, but the culture is very important. And today's event was basically about insights into bureaucracy and particularly about Maharashtra. So then I was happy to share my experience. I've had many decades of experience in Maharashtra and I feel very optimistic about what's happening in the government, and I'm sure things will go on improving. And these sort of literature festivals is a good place for people to get together, you can share ideas and to take these ideas forward. So, anything you would like to say about the literature, which any initiative they want to take for the literature, especially? Sorry, who? The government. The government will always encourage literature. We have a Department of Culture, so then they will be encouraging literature, mostly in Marathi literature. But otherwise, the general freedom of expression and things, so that is there to encourage writers to write whatever they want. Ma'am, what do you want to say, sir, grace this occasion today? Oh, it's an honor that, sir, the moment I had actually met and extended the invitation to him to come for this particular panel, and he immediately accepted it, and not only that, he was pretty enthusiastic about that something like this is happening, and actually something like this is happening the first time at any literature festival. So literature mein literature hota hai, lekin hum logon ne current issues jaise aaj terrorism ke bare mein baat kiya subah, aur she the people mein abhi jaise mahilaon ke empowerment ke bare mein baat hogi. So it's not only literature, it's also culture, as sir said, the culture of the country to remain, the literature, the legacy of literature which is there to remain, not only protect that but also take it forward to the young generation. So that's why we are connecting the dots between the young generation and the legacy we have. Thank you so much. Sir, सबसे पहले इस लिटरेचर फेस्टिवल के बारे में बताइए, ये कैसे डिफरेंट है अदर लिटरेचर फेस्टिवल से? देखिए, मैं स्मिता जी को जानता हूँ पिछले साढ़े चार या पाँच साल से, और मुझे याद है जब हमने पहला लिट फेस्ट किया था वो सेंट जेवियर्स कॉलेज में हुआ था. उसके बाद शायद एक हुआ था जिमखाना में, मरीन ड्राइव में, उसके बाद एक हुआ राइट, और अब यहाँ पर. तो मैं हर साल यहाँ पर आ रहा हूँ. मैं क्यों आ रहा हूँ? क्योंकि एक तो मुझे ये जो लेडी हैं मुझे बेहद पसंद हैं. शी इज़ सो कमिटेड, पैशनेट. अच्छा, और दूसरी चीज़ कि ये सिर्फ राइटिंग और स्टोरी टेलिंग के पे आधारित नहीं है. देर इज़ सो मच मोर. कहीं पर म्यूजिशन आ रहे हैं, अभी अनूप जालोटा जी से मुलाकात हुई, तो अलग अलग आर्ट फॉर्म्स इसमें प्रेजेंट किए जा रहे हैं. एंड अगर हम देखने जाएं तो हम जो राइटर्स हैं हम अल्टीमेटली तो आर्टिस्ट ही हैं ना. सो दैट इट इज़ अ सेलिब्रेशन ऑफ आर्ट. और सर, आज कौन से टॉपिक पर डिस्कशन हुआ, थोड़ा सा उस बारे में हमारी ऑडियंस को बताइए. आज एक्चुअली जो इंटरव्यू हुआ तो वो काफ़ी दिलचस्प था कि मेरी जो लाइफ जर्नी है वो काफ़ी मतलब अलग सी है, क्योंकि 12-15 साल तक जब मैं 30-35 का था मैं सिर्फ धंधा कर रहा था, मैं बिजनेसमैन था, और सडनली 12-15 साल पहले मैंने अपनी पहली किताब लिख ली, और उसके बाद 12 किताबें निकाल चुका हूँ मैं. तो वो जिसे कहते हैं वो जो लाइफ जर्नी है उससे कई लोगों को इंस्पिरेशन मिलता है कि हम भी चेंज कर सकते हैं, ट्रांजिशन कर सकते हैं, कुछ नया कर सकते हैं, तो उस पर ज़्यादा आज फोकस था. मैम, जैसे सर ने बताया कि वो 4 साल से आ रहे हैं, कितना प्राउड फील होता है जब अदर लिटरेचर फेस्टिवल से हमारा जो लिटरेचर फेस्टिवल है इतना मतलब लोग पसंद कर रहे हैं और आना मतलब आ रहे हैं यहाँ पर 4 साल. मैं ये कहूँगी कि लिटो फेस्ट में जब अश्विन सांगी जैसे लोग आते हैं तो वो घर आते हैं, तो इसीलिए जब अश्विन घर आते हैं हर साल, जब भी उन्हें बुलाया जाता है तो उन्हें भी वही महसूस होता है कि मैं एक घर का चक्कर लगा के आता हूँ इस साल. जैसे हम गांव गए करते हैं, तो ये वही फीलिंग है. और अश्विन ने हमेशा, आई मीन द बेस्ट पार्ट अबाउट दिस मैन इज़, कभी कोई एक्सक्यूज़ नहीं, कभी कोई
लाइक अदर पीपल हु आर लाइक रियली बिजी, ही इज सो बिजी, बट उन्होंने हमेशा अपना टाइम और डेट दिया है एंड आई एम रियली रियली थैंकफुल एंड ग्रेटफुल एंड ऑनर्ड दैट ही कम्स एंड ही टॉक्स. थैंक यू स्मिता, थैंक यू सो मच. सबसे पहले तो लिटो फेस्ट के बारे में क्या कहना चाहेंगे और यहाँ पे आके कैसा लग रहा है आपको इस लिटरेचर फेस्टिवल में स्पेशली? पहली बार तो लिटो फेस्ट के साथ मैं सीज़न वन से जुड़ा हूँ, तो इतने साल हो गए, ये तो घर परिवार जैसा ही है. और सबके यादगार ये है कि हमेशा ये इवॉल्व हुआ है, और लास्ट ईयर तो हमने लंदन में पार्लियामेंट में किया था और इस बार अपने ही घर पे मुंबई में कर रहे हैं. तो एक बात ये है कि हमने इसको मैच्योर होते हुए देखा है, बढ़ते हुए देखा है, और हमेशा लिटो फेस्ट का एक एडवाइजरी बोर्ड मेंबर और वन ऑफ द ऑर्गेनाइजिंग टीम में ही मैं अपने आप को मानता हूँ. सर आज जो सेशन हुआ उसमें आपने लीडरशिप क्वालिटी कैसे इन्वेंट करनी चाहिए उसके बारे में बात की, थोड़ा सा हमारी ऑडियंस को बताइए कि क्या सेशन हुआ, कैसे आपने डिस्कशन किया और क्या? जी सर, मेरा जो अध्ययन रहा है, पढ़ाई जो रही है और जिसमें मैं बोलता हूँ लिखता हूँ, वो है चाणक्य. तो चाणक्य ने जो सिखाया उसके ऊपर मैंने 15 किताबें लिखी हैं ऑलरेडी, भगवान की कृपा से काफ़ी सारे बेस्ट सेलर्स हो गए हैं, काफ़ी नहीं सारे बेस्ट सेलर्स हुए हैं. लेकिन उसमें से जो एक किताब है जो है चतुर चाणक्य, ये बच्चों के लिए है. तो आज के सेशन में मैंने चतुर चाणक्य इस किताब के ऊपर एक वर्कशॉप लिया था. एंड चतुर चाणक्य एक ऐसी किताब है जिसमें एक कैरेक्टर होता है जिसका नाम है चतुर चाणक्य, स्कूल गोइंग लड़का होता है, और उसको एक प्रॉब्लम होता है जिसको हम कहते हैं बुलिंग. कोई बड़ा लड़का जिसका नाम है हिमालय उसको तंग करता है, तो वो दिमाग को यूज़ करके वो उन्हें हराता है, पराजित करता है. तो अगर मैं ये कहूँ कि हमें लीडरशिप क्वालिटीज़ ऐसे कैसे होनी चाहिए, तो जैसे चाणक्य ने सिखाया था, वो लीडरशिप गुरु थे, तो ये कहते हैं कि सोच बदलोगे तो सब कुछ बदल जाएगा. तो स्ट्रैटेजी की बात की, और मैंने पेरेंट्स से भी ये रिक्वेस्ट किया मेरे वर्कशॉप में कि बच्चों को आप लीडर्स बनाइए, फॉलोअर्स नहीं बनाएं, ताकि वो ज़िंदगी में अपने आप को सक्सेसफुल भी बनाए और अंदर से कॉन्फिडेंस आता है कि मैं कुछ कर सकता हूँ या कर सकती हूँ. वरना जैसे मैंने कहा है ना, और एजुकेशन सिस्टम एक्चुअली हैज़ बिकम एन एग्जामिनेशन सिस्टम. हमको एक्चुअली फॉलोअर्स से ज़्यादा लीडर्स की क्रिएट करनी बहुत ज़रूरत है. थैंक यू सो मच. थैंक यू. इस तरह के जो मौके हम लोगों को मिलते हैं, क्योंकि गाना वाना तो हम लोग गाते रहते हैं, लेकिन इस तरह की बातें करने का मौका, ये एक गुलाम मुस्तफा खान साहब की बहू ने एक किताब लिखी है अपने ससुर जी के ऊपर, तो उस पर आज बातचीत होगी. और जो जितना मैं खान साहब के बारे में जानता हूँ कुछ मैं बोलूँगा, फिर खान साहब के शागिर्द हैं हरिहरन जी, हरिहरन जी बोलेंगे, ये सब मिला के एक बहुत इंटरेस्टिंग पैनल वहाँ पे बैठेगा, बात करेगा. और मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि ये जो छोटी सी लड़की है, छोटी सी नन्ही सी, इसमें बहुत गुण है, बहुत ही डायनेमिक है, इसके साइज में मत जाइएगा. थैंक यू सो मच. इसके अंदर जो प्रतिभाएं हैं वो बहुत कमाल की, पर वो प्रतिभाएं आप ही ने ढूंढी है, ये कहने की बात है. आप खुद बहुत टैलेंटेड हैं, मैं नहीं करता, कोई और करता, टैलेंट तो आपका सामने आना ही था. आप ही ने ढूंढी और आप ही ने हमेशा कल्प वृक्ष की तरह आपने हमेशा मेरी हर ड्रीम को पूरा किया. देखिए हम तो हमेशा साथ हैं. और एक और इत्तेफाक की बात बताऊँ कि मेरा जो बेटा है उसका नाम भी आर्मन है, इनका जो बेटा है उसका नाम भी आर्मन है, वो सबसे बड़ी कॉमन चीज़ है हम दोनों के बीच. तो हमारे दो बेटे हैं. तो हमारी जान जो है वो एक है. अच्छा, कैसी बॉन्डिंग रही अनूप सर के साथ आपकी? जैसे अनूप सर ने कहा कि अगर मैं मुंबई में हूँ, मैं मुंबई में आज सांस ले रही हूँ, मैं सर्वाइव कर रही हूँ, तो उसका पूरा श्रेय अनूप जी को जाता है. बिकॉज बहुत सालों पहले मैं जब रेडियो में बात किया करती थी, तब मेरे टैलेंट को अनूप जी ने खोजा था एक तरह से. फिर उनके साथ मैंने एंकरिंग की, उनके लिए मैंने एल्बम्स लिखे, भजन एल्बम लिखे, फिर हमने सेमी क्लासिकल एल्बम किया, बहुत काम किया, हमने बहुत ट्रैवल किया. फिर मेरी पहली किताब जब मैं छापने वाली थी तो मैंने अनूप जी को बताया था, उन्होंने ही उसका टाइटल दिया था, मैं पंथ निहार हूँ, है ना. और उन्होंने ही मुझे एनकरेज किया कि किताब लिखनी चाहिए, क्योंकि जो आप लिख रहे हो वो लोगों की धरोहर है, उसे अपने पास मत रखो. किताब लिखते लिखते किताबों का फेस्टिवल शुरू हो गया. सोचिए, बहुत बड़ी बात है. और हर एक सपना मैंने आप सबसे पहले अनूप जी से शेयर किया कि मैं ये करना चाह रही हूँ, मतलब करिए, मैं आपके साथ हूँ. मैंने आपको एक बार कहा था मैं प्रोड्यूसर बनना चाहती हूँ, इन्होंने एक रियलिटी शो में मुझे प्रोड्यूसर भी बना दिया, तो इसीलिए मैं इनको कल्पवृक्ष कहती हूँ. ये कल्पवृक्ष होता है ना, आप उसके नीचे खड़े होकर जो सपना देखोगे वो जरूर पूरा होगा. अनूप जी, इस बार वैंकूवर जाना है? हाँ बिल्कुल, नेक्स्ट वही है, अब्रॉड जो सेकंड है लंदन के बाद वो वैंकूवर.
ओके, थैंक यू सो मच गौरव, थैंक यू सो मच सर। ने बुक लिखी है उसके बारे में थोड़ा सा बताइए, काफी स्पेशल है वो बुक जी सभी के लिए जी, तो थोड़ा सा बताइए हमारी ऑडियंस को कि आज उसका इनॉग्रेशन भी होने वाला है और लोग बहुत ज्यादा खुश है ये सुनने। ये किताब का नाम है ड्रीम आई लिव्ड अलोन। मैंने ये किताब लिखी है हिंदुस्तान क्लासिकल सिंगर पद्म विभूषण उस्ताद गुलाम मुस्तफ़ा खान, जो मेरे फादर इन लॉ हैं, उन्हें मैं प्यार से पापा कहती हूँ। एक्चुअली मैं म्यूज़िकल फैमिली से बिलोंग नहीं करती हूँ, बट जब मैं इस फैमिली में आई तो मुझे पता चला क्लासिकल हिंदुस्तान म्यूज़िकल के बारे में, फैमिली के बारे में और इनकी लाइफ के बारे में, जैसे ये करते हैं, ये बोलते हैं, बहुत ही अलग इनका तौर तरीका है। तो मैंने फिर इनकी लाइफ की स्टोरी के बारे में थोड़ा थोड़ा किताब में लिखना चालू किया। तो ये किताब लिखने के लिए मुझे 5 साल लगा, क्योंकि ये बात बहुत कम करते हैं और अपनी लाइफ के बारे में बताने के लिए कुछ तैयार नहीं थे, अपनी अचीवमेंट, अपनी फेलियर। तो मुझे पहले तो इन्हें अपना दोस्त बनाना पड़ा, उसके बाद इनको विश्वास दिलाना पड़ा कि भाई मैं कोई भी चीज़ आपके बारे में लिखूँगी आपसे पूछ कर लिखूँगी। तो काफ़ी चीज़ें जो हैं जो मैंने नहीं लिखी, जो वो नहीं चाहते थे, नाम थे, कोई इंसिडेंट थे, क्योंकि वो बोल रहे थे कि अगर उनके बारे में लिखेंगे तो वो शायद नाराज़ हो जाएंगे। तो मैंने काफ़ी चीज़ें एडिट की हैं, बट हाँ, इस किताब में मैंने ऐसी चीज़ें लिखी हैं जिससे लोग इन्फ्लुएंस और इंस्पायर हो सकते हैं कि सिंगर बनने के लिए एक आदमी को क्या क्या करना पड़ता है। सो इट इज़ अ वेरी स्पेशल बुक, आई एम श्योर एवरीबडी शुड रीड दिस बुक। लिविंग लेजेंड तो है यहाँ पर, लेकिन इसके अलावा आपको क्या रिसर्च करनी पड़ी जैसे कि फ्रेंड्स से मिले आप या फिर? मुझे पता नहीं था, पर जैसे कि मुझे पता चला 2.5 ईयर्स तक ये बिल्कुल बात नहीं करते थे। तो इनके पिताजी जो हैं, इनको याया से गाना सिखाया इन्होंने, ये मतलब उन लोगों को लगा ये गूंगे। तो 2.5 ईयर्स में उन लोगों को प्रेशर हो गया कि मेरा बच्चा बोल क्यों नहीं रहा है। तो वो लोग अपने चेस्ट पे इनके डैडी जो है ऐसे पैक करते थे और इनको या से सिखाते थे। तो वहाँ से इन्होंने या करते करते यहाँ तक पहुँचे, जो एक इंसिडेंट है जो किसी को नहीं पता। इन्होंने 4 साल की उम्र में गाना सीखना शुरू किया, 8 साल की उम्र में इन्होंने पहली बार गोकुल अष्टमी का एक शो था वहाँ पर इन्होंने परफॉर्म किया, जन्माष्टमी में, जन्माष्टमी 8 साल की उम्र में। और एट दी एज ऑफ 26 इनको उस्ताद का खिताब दिया गया, जो इनके उस्ताद थे, उस्ताद बड़े गुलाम अली खान साहब, फिदा हुसैन खान साहब, गुलाम खान, हाँ, और आमिर अली खान साहब। तो उन लोगों ने इनके नाम पर उस्ताद लगाया, तो ये खुद शॉक्ड हो गए कि इनके नाम पर उस्ताद लगा हुआ है। तो वहाँ पर कुछ लोग आए थे, उन्होंने बोला कि ये कौन सा नया उस्ताद आया है हमारे बीच में। फिर जब इन्होंने परफॉर्म किया और लोगों ने इनके परफॉर्मेंस को सुना, तो सब लोगों ने इतनी तालियां बजाई, तो वहाँ से इनके नाम में उस्ताद लग गया। जैसे काफ़ी इंसिडेंट्स हैं, जैसे कि इनको पद्म विभूषण का अवार्ड मिला, तो मैं ये अवार्ड एक्चुअली इसलिए देखने गई थी कि मुझे एक्सपीरियंस करना था कि इन्हें अवार्ड मिलता है तो ये कैसा महसूस करते हैं। तो जब ये अवार्ड लेने जा रहे थे, तो ही वॉज वेरी नॉट वेरी हैप्पी अबाउट इट, बट ही वॉज जस्ट वॉकिंग अपना सिर नीचे रखकर। तो मुझे फ्लैशबैक में ये याद आ रहा था कि कैसे एक 2.5 साल का बच्चा जो बिल्कुल बात नहीं कर रहा था, जहाँ पर उनके पास कोई ऑडियंस नहीं थी इन्हें सुनने के लिए, आज पूरी दुनिया इनको सुनना चाह रही है और वहाँ पर लोग तालियां बजा रहे थे और ये पद्म विभूषण का खिताब लेकर एट दी एज ऑफ 87 ईयर्स में ला रहे थे। सो ही इज़ अ बिग इंस्पिरेशन दैट एक आदमी जो बिल्कुल नहीं मतलब बोल पा रहा था, आज वो पूरी दुनिया में गाना तो गा रहे हैं। और इनके गाने सिखाने से सोनू निगम, शान, हरिहरन, ए आर रहमान, मन्ना डे, वहीदा रहमान और पता नहीं ना जाने कितने सारे ऐसे सिंगर्स हैं जो उनसे लता मंगेशकर नाम थे गाने के अलावा। बहुत बहुत स्वागत है सर। सर आपके आपके जिंदगी पर सबसे मैं समझता हूँ कि जो अच्छे आर्टिस्ट होते हैं या रिसर्च स्कॉलर होते हैं वो जिंदगी भर स्टूडेंट रहते हैं, लिहाजा मैंने बचपन में छोटा था तो चेयरमैन होते थे अली मकसूद साहब, उन्होंने जन्माष्टमी का प्रोग्राम हर साल रखते थे। उन्होंने मुझे बुलाया, तो सबसे पहले तो ये कि मेरे जो ताऊ थे उस्ताद फिदा हुसैन खान साहब, वो बड़ौदा दरबार में थे और उनके बेटे मेरे उस्ताद भी थे, निसार हुसैन खान साहब बड़ौदा वाले करके मशहूर हैं। तो हमारे बड़े बाप जो थे वो आ गए, हमारे पिताजी बहुत उनसे काफ़ी छोटे थे, तो उनसे कहा कि आप इन्हें सिखाइए, मुझे सिखाइए। तो उस ज़माने में ऐसा होता था
कि जो लोग बुजुर्गों से मिलते थे तो डरते थे, उन्होंने मुझसे कहा साहब, तो मैंने कहीं और ही सुर लगा दिया, बोले से गाना नहीं आएगा। हमारे वालिद साहब को जिद हो गई, तो उन्होंने सिखाया गाने घर जत बरसत हेरी माई पिया बने नाही चैन दामी दम के घर घर जाते बर। ये सिखा के हमारे बड़े अब्बा को सुनवाया, बोले बड़े खुश हुए, बोले आप सिखाइए आप। उन्होंने सिखाना शुरू किया और वो सन 48 में उनका इंतकाल हो गया। फिर हमारे उस्ताद निसार हुसैन खां साहब से हमने तालीम ली, और सिर्फ उनसे ही तालीम ली गाने की। उसके बाद में मैंने एंशियन म्यूज़िक पर आचार्य बृहस्पति जी होते थे, वो रामपुर के थे, तो मैं भी कानपुर रहने लगा था, वो भी कानपुर सनातन धर्म हिंदू कॉलेज के प्रिंसिपल थे। जो मालिक थे बैरिस्टर नरेंद्रजीत सिंह, तो नरेंद्रजीत सिंह ने और उनकी बीवी ने मुझे बेटा बना लिया, क्योंकि मैं सामवेद पर और भरतनाट्य शास्त्र रत्नाकर भरत देशी इन सब पर मैं वर्क कर रहा था। तो उनकी बेटी की जो शादी हुई तो उसमें गुरु गोलवलकर जी और करण सिंह जी और जन कौन कौन आए थे, गाना हुआ मैं गाया। तो बहरहाल ये कि वहाँ से मैं पहला ऐसा इंसान था जो 700 साल के बाद में एंशियन म्यूज़िक गाया मैंने। तो इस पर बहुत किताबें लिखी गई हैं, लेकिन किताबें लिखने से गाना बजाना नहीं होता है। किताबों में बहुत कुछ लिखा हुआ है, इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। पढ़ लेने के बाद भी उसका पढ़ने वाला आर्टिस्ट नहीं हो सकता। सही बात है। बहरहाल मैं अभी तक भी स्टूडेंट हूँ, क्योंकि ज्ञान अनंत है और परम गुरु परमात्मा सबसे बड़ा उस्ताद मालिक है। वो तो दिमाग में बहुत सी बातें आती रहती हैं, सारे फिल्म के लोग शागिर्द हैं, और मैंने भी फिल्मों में गाया है। एक गाना बड़ा मशहूर हुआ था, सजना का है नहीं आए, बहुत पॉपुलर। और उमराव जान में मैं गाया हूँ, तो खयाम साहब बोले कि अब देखिए ये आप गा रहे हैं क्लासिकल, लेकिन इसका क्रेडिट मुझे मिलेगा। मुजफ्फर अली ने कहा कि क्लासिकल म्यूज़िक भाई उस्ताद गुलाम मुस्तफ़ा खान। तो ख़त्म हो गई वो बात। तो और मैंने आगमन फिल्म थी उसमें भी म्यूज़िक दिया, और 70-75 डॉक्यूमेंट्रीज में मैं गाया, और मुझे बहुत उसके अवार्ड वगैरह भी मिलेगा। बहरहाल ये है कि ज्ञान अनंत है, उसकी कोई सीमा नहीं है, और ज्ञान मालिक ही है। उस पर मुझे एक फिल्म का गाना है क्या बोल याद आ रहे हैं कि झलक दिखा के छुपी चांदनी सपना चांद हुआ, जिन मालिक के बंदों को वो मिल जाता है तो उसके बाद में वो हट जाता है, तो उसकी तलाश में वो लगे रहते हैं। तो ज्ञान भी ऐसा ही है, बिल्कुल सही है। और ज्ञान सचमुच तो वही है, मालिक ही है। तो मैं अभी तक भी अपने आप को स्टूडेंट ही समझता हूँ। मैम आपसे जानना चाहूँगा, कितने ऑनर की बात है सर की बुक लीटो फेस्ट में विमोचन होने जा रहे हैं। कितने ऑनर, मतलब उसको मापदंड देना ही बहुत मेरी उम्र है 88, और इतने बड़े आर्टिस्ट जिन्होंने जब जो नाम दे दिए हैं, लता मंगेशकर जी, A.R. रहमान, हरिहरन साहब, इन्होंने जब इनसे गाना सीखा है तो संगीत में तो इनके ऊपर तो अभी हमारे देश में कोई पिलर है ही नहीं। तो मेरे लिए ये सबसे बड़ी बात है, इस मेरे लिए लिटो फेस्ट के लिए, इस पूरे फेस्टिवल के लिए और हमारी पूरी टीम के लिए कि उस्ताद साहब खुद यहाँ मौजूद हैं और इन्हीं के हाथों से इनकी किताब का लॉन्च होगा। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। लिटो फेस्ट में आके कैसा लग रहा है, क्या मुझे कैसा रिश्ता रहा है लिटो फेस्ट के साथ? लिटो फेस्ट हम पहले भी यहाँ पहले साल से जुड़े हैं, सिर्फ
लंदन चले गए थे, छोड़ के चले गए थे और मैं आज ताना मार ही दिया तो इस साल मैं बहुत खुश हूँ कि आज हम सब मेरे उस्ताद जी गुलाम सुअर खान साहब की बुक है तो उस पर कुछ बातें करेंगे हम, एंड अच्छा लगा कि उस्ताद जी को के साथ भी हम हाजिरी देंगे कितनी स्पेशल होने वाली है ये बुक बहुत खूबसूरत बुक है, इट इज़ अबाउट हिज लाइफ स्टोरी, अ म्यूजिशियंस हार्ड लाइफ स्टोरी, रियलिटी है, रियल फैक्ट्स हैं, कैसे रियाज कर करके अपने को आपको तैयार करें और फिर उसके बाद जिंदगी की मोड़ से संघर्ष करें हैं, और कैसे लोग उन बहुत सारे लोग उनको हेल्प किए, कुछ लोग नहीं किए, नेगेटिव किए, तो हर इंसान के ज़िंदगी में जो भी होता है बहुत खूबसूरत, वेरी ब्यूटिफुली नम्रता है उनके जो डॉटर इन लॉ है, बहुत खूबसूरत सी, मतलब शी इज प्रेजेंटेड इट, बहुत अच्छा लगा। मैम ऑल हरिहरन सर भी यहाँ पर है, मैंने आपको जैसे कि अभी बताया अनूप जी यहाँ पे थे, तो मैंने कहा जब आप सब यहाँ लिटो फेस्ट में आते हैं तो आप लोग घर आते हैं, एक बार जो गांव का घर होता है इसमें हम एक बार जाते हैं ना साल में, तो लिटो फेस्ट में आना उतना ही ब्यूटीफुल होता है आपके लिए, और हरी जी को तो मैं कोई ना कोई बहाने से हमेशा लिटो फेस्ट में बुला ही लेती हूँ, और इस बार मैं चाहती हूँ कि मैं अगले साल जब उन्हें बुलाऊँ तो इनकी खुद की किताब हो, हरिहरन द बायोग्राफी ऑफ द लेजेंड हिमसेल्फ, इंशाल्लाह, और हम उसके बारे में बात करें। ओके, थैंक यू सो मच।